अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग। इसमें यार दिल तो मेरा कट रहा था कि उठने से वीडियो स्टार्ट करती, फिर मैंने सोचा सुबह सुबह आपको अपनी शक्ल दिखा के डराने का मेरा कोई नहीं था। यही मैं सोचती हूँ, लेकिन लोग ये सोचते हैं कि अगर सुबह सुबह मेरी शक्ल दिखे तो उनका दिन अच्छा गुजरेगा। लेकिन नहीं, मैं नहीं चाहती ना किसी का दिन इतना अच्छा गुजरे कि रात जिसकी पूरी गुजरे। क्योंकि यार मेरे एक सर थे, मेरे नहीं थे बेसिकली, मेरी कज़न के सर थे और दे आर मैरिड। तो वो कहा करता था कि अगर आप दिन में खुश हो ना तो आप रात को रोगे, और रात को खुश हो दिन में रोगे। मतलब दिन में एक टाइम ऐसा आएगा जब आप खुश होगे और फिर आप रोगे, दुखी भी होगे। मतलब इस तरह की कोई उसकी साइकोलॉजी थी। तो बस मैं भी उस साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग कह रही हूँ कि अगर मैं चाहती नहीं हूँ कि अगर सुबह की शुरुआत अच्छी हो तो इख्तिताम बुरा हो। बट एनी हाउ मुझे ये लगता है, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, जब सुबह का स्टार्ट हम अच्छे से लेते हैं तो सारा दिन अच्छा ही गुजरता है। और जब हम लोग वापस घर जाते हैं तो वो तो सबसे दिन का बेस्ट वाला टाइम होता है कि आप सुबह से जाकर सो रहे। और यार हम लोग ना वो वाले लोग लकी हैं जिनका घर में कोई इंतज़ार कर रहा होता है। लेकिन अगर आपका पेट है, ठीक है, और वो उसने गेट के पास होना है कि कब आप आओ और कब वो आप उसे क्रीजिंग करो, ठीक है, वो आपसे प्यार ले, आपकी अटेंशन सीख करे। और इसी तरह फैमिली के मदर सिस्टर सिबलिंग्स दे ऑल आर वेटिंग फॉर यू। खैर हमारे पंजाबी घरों में तो घर जाने के बाद लड़ाइयाँ ही होती हैं। मेरा तो यही मूड। अस्सलाम वालेकुम, जैसे कि सब जानते हैं कल मुझे हो गया था बुखार, तो आज मैं पहुंची हूँ लेट। सिस्टम भी पड़ा है बंद। जैसे कि आप सबको बताया था मेरी तबीयत भी नहीं ठीक, नज़र लगी है मुझे। वैसे नज़र लगने वाली चीज़ तो ऐसी कुछ नहीं है, मुझे नज़र लगी बट समाओ बहुत कमाल की चीज़ों में। खैर तो अब फिर नाश्ता तो घर से करके आई थी, बट अब चाय दे पीने लगे हैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फीलिंग गुड, क्योंकि मेरी नींद भी पूरी की, आज आई भी थोड़ी लेट और नाश्ता भी घर से करके आई। सो यार मेरी बात सुने ना, जितनी हम लोग नाजुक पड़ी हैं ना पापा की पड़ी हैं, तो उनके लिए काम इस तरह जैसे अजाब, मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में ना। मतलब हम लोग किसी चीज़ की पाबंद नहीं होके रह सकती, खासतौर मेरी जैसे लोग। पता है क्यों? क्योंकि मैं बीइंग अ लिबरल, चलो कि हॉरोस्कोप की बातें नहीं करनी, नहीं, बीइंग माई सेल्फ, मतलब मुझे आज़ादी पसंद है। किसी की रूल एंड रेगुलेशन दे आर मेंट टू ब्रोकन। क्योंकि यार एक माइंडसेट होता है ना, तो मैं मेंटली आज़ाद रहना चाहती हूँ। मतलब मेरे लिए ना ट्रूली स्पीकिंग, मेरे लिए स्कूल के टाइम से लेकर कॉलेज के टाइम तक ये फिक्स टाइम अगर मेरी जान जाती थी। बहुत से लोग होंगे जिन्हें स्कूल जाना बहुत, उनका सबसे फेवरेट टाइम होगा कॉलेज, स्कूल टाइम। मोस्टली सबका स्कूल और कॉलेज, मेरा बहन यूनिवर्सिटी टाइम में क्योंकि मुझे तमीज़ है, मैं आज़ादी में जो मर्जी आ जा सकती थी। ऑल तो मैं लेक्चर्स बंक नहीं करती थी, लेकिन बेस्ट टाइम वही था इस वजह से कि मैं मेंटली रिलैक्स रहती थी। यार मैं जा सकती हूँ कभी भी यूनिवर्सिटी में, और मैं जितनी अपनी ज़िंदगी में मैंने बंक किए हैं स्कूल और कॉलेज, मुझे नहीं लगता कभी किसी लड़की ने की होंगी। और यार ये ना समझ, अब डेट शीट का सीन था, डेट अल्हम्दुलिल्लाह हलाल डेट खाती हूँ डेट पे जाती हूँ, डेट्स खाती हूँ मैं। इसलिए मेरे जैसे जो भी लोग हैं ना जो डेट करते नहीं है लेकिन डेट खाए और खुश रहे। अच्छा फिर बात वही रहेगी मेरी, कॉलेज, बहुत स्कूल और कॉलेज में बंक किए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कभी पकड़ी नहीं गई। ऑल्दो क्वीन मेरी का वो ब्रिज क्रॉस करके हम बंक होता था, मुश्किल था लेकिन नामुमकिन नहीं। खैर मैंने मुमकिन को नामुमकिन और नामुमकिन को मुमकिन बनाया हुआ, क्योंकि ये इंसान का अपना माइंड सेट होता है। ठीक है, जब आप अगर कुछ करना चाहें ना तो फिर इंसान तो हमें किसी काम नहीं आते, अल्लाह ताला आपके लिए रास्ते खुद ही बनाए जाते हैं। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात, और सब मतलब लाइक सबको ये होता था यार मैं कभी पकड़ी नहीं गई, और मैंने एक दफ़ा खुद
बजाय किसी और को पकड़ा दिया था, मतलब पकड़वा दिया था ना। उसमें सीन ये हुआ था भाई, जाते जाते स्टोरी सुनाती जाती हूँ ताकि थोड़ा एंटरटेन आप लोग को मैं कर सकूँ। है एंटरटेनमेंट की वो चीज़ समझ में है नहीं ना, एंटरटेन करने प्यारी बहनों के भाई। सीन ये हुआ कि वो लड़की एक बड़ी लश-पश होकर मेरे साथ निकल रही है। हम लोगों ने ब्रिज क्रॉस किया, ठीक है, कॉलेज के ब्रिज की साइड से हम लोग आए हैं, स्कूल गेट से हम लोगों ने निकलना था बाहर, ठीक है। अब ना वो कहती है आप यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है, मैं चुप। कहती है प्लीज़ मुझे बाहर निकाल दो, मुझसे मदद मांग रही है मुझसे। खैर फिर मैंने भी सोचा कि यार मदद मांग रही है तो मदद करनी चाहिए। वो जा रही थी सच्ची मुच्ची वाली डेट पे और मैं तो वैसे ही बंद कर रही थी। है अब ना मैं गेट से निकलने लगे तो ना वो निकली है गेट से, तो सिक्योरिटी गार्ड ने मुझे पूछा आप यूनिवर्सिटी से आ रही है? यूनिवर्सिटी स्टूडेंट अब क्योंकि यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को जाना अलाउड था बस। तो मैंने कहा वो लड़की देखिए वो जा रही है, कॉलेज की स्टूडेंट होके जा रही है, पकड़ा उसे। तो उसकी तरफ और मैं गेट से बाहर। उनकी डेट खराब करने का जो मुझे मजा आया, ये डेट मतलब देखिए ना हम लोग सिंगल हैं, ठीक है, तो फिर कोई और हमारे सामने डेट पे क्यों जाए? ना ना ना, जब जहाँ मौका मिले, जिसकी डेट खराब करने का मौका मिले जरूर करें। जब हम सिंगल हैं तो आप भी सिंगल रहें। वी आर सिंगल्स, वी प्रमोट ब्रेकअप्स। मैंने उसकी की ना यार, मैंने जो लड़के ने कल को जाके उसे, ठीक है, धोखा देना था, ब्रेकअप करवाना था, अब उस लड़की के घर वालों को बुलाया गया, जो भी मामला उसके किए गए, तो मैंने पहले टाइम से जान छुड़वा दी ना। कल को वो लड़का इससे पहले से धोखा देता, दिल तोड़वाती, ब्रेकअप होता है वो। मैं सोचा कोई बात नहीं, हड्डियाँ टूट जाएंगे घर वालों से, उसकी खैर, लेकिन दिल नहीं टूटना चाहिए। ना ना ना, बहुत अच्छी मदद की मैंने, इस तरह की मदद करते रहना चाहिए। इसलिए आप भी मुझे बताइएगा कि कभी आपने किसी की ऐसी मदद की जो मदद उसने मांगी हो, आपने उससे भी बढ़ के उसकी मदद की हो, उसने सोचा भी ना हो कि यार बाकी तमीज़ स्टार्ट। अब आप चली गई कैफेटेरिया में लंच करने के लिए, मैं इधर ही लंच करूँगी। एंड ऑन सीरियस नोट, मेरा तो यही मूड होता है कि मैं सो जाऊँ, क्योंकि मैं जब भी बोलती हूँ ना लड़ाई अपने आप हो जाती है। मैं नहीं लड़ती, लोग मुझसे लड़ते हैं सब। मैं तो यार पैसिफिस्ट किस्म की बंदी हूँ, पुरसुकून आई वांट पीस ऑल अराउंड, ठीक है ना, लेकिन सुकून मेरे अंदर ही नहीं है तो बाहर कहाँ से नजर आएगा? इसलिए सुकून पहले इंसान का ना स्टेट ऑफ माइंड की बात है। पहले इंसान का दिमाग पुरसुकून हो तो फिर इर्द गिर्द अपने माहौल को भी वो टैकल करना सीख ही लेता। बाकी यार इतने थके हारे होते हैं, सारा आगे एग्रेशन हम जैसे हम घर वालों पे निकालती है, लेकिन ये बहुत गलत बात है, बहुत गलत बात है। गुस्सा आ रहा है ना तो जाके बस सो जाओ, जब सुबह उठोगे ना खुद ही मूड अच्छा होगा। देखिए हम लोग को गुस्सा आता है, हम लोग अपने बॉस को कुछ कहते हैं, नहीं कहते ना, अपने सीनियर को लेकर कुछ भी नहीं कहते, तो फिर घर वालों को कुछ आगे क्यों बोलते हैं? ये बात हमें समझ आ जाए ना तो बस आधे नहीं पूरे लड़कों की ज़िंदगी समझ जाए, जो घर जाके हिटलर बन जाते हैं। और लड़कियाँ होती अच्छी हैं, लड़कियाँ तो बर्दाश्त का मादा है, लेकिन जब की मादा फूटता तो लावा बन के निकलता। ये देखिए जो सैंपल तैयार हो रहा था वो तैयार हो चुका है। चलो थैंक यू शाहिद भाई। ये हमारे नए मेंबर वीडियो बन रही है, कुछ कहना चाहेंगे आप? हाँ क्या कुछ नहीं कहना चाहेंगे। यहाँ पे भी काम चल रहा है और अंकल इंतज़ार कर रहे हैं कब मुश्ताक भाई काम खत्म करें, वो काम करें स्टार्ट। कल के पीछे हमने आपको दिखाएंगे, क्यों दिखाऊं यार, को देखने में इंटरेस्टेड ही नहीं है। आता कंप्लीटिंग द तंदूरा, आप ये ना पेपर बुक कर रहा दूसरे डिज़ाइन के लिए। और यहाँ पे मरम्मत चल रही है। मल्टी टैलेंटेड है कलीम भाई, कोई आपको इस तरह का कोई मसला मसाइल हो तो मुझसे रब्ता करें। व्हाट्सएप में 053
आगे भूल गए. It's time to leave now. So मैं कहने की क्या मुझे रॉमी आज देखिए टेक केयर बाय ना फेस.